आज हम बात करने वाले हैं बेनाड्रिल सिरप के बारे में। दोस्तों, बेनाड्रिल सिरप डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट से मिलकर बनाया जाता है। डाइफेनहाइड्रामाइन दोस्तों, डाइफेनहाइड्रामाइन आमतौर पर खांसी को ठीक करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और सर्दी के लक्षणों जैसे नाक से पानी आना, आंख से पानी आना, छींके आना आदि के इलाज में प्रयोग किया जाता है। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है जो सूथिंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है। सोडियम सिट्रेट बलगम को पतला करने और इसे तोड़ने में मदद करता है, जिससे इसे आसानी से बाहर निकालने में मदद मिलती है। अब बात करते हैं इसके फायदे के बारे में। दोस्तों, बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। यह सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बेनाड्रिल सिरप का इस्तेमाल सामान्य जुकाम को ठीक करने के लिए भी किया जाता है, जैसे